Good morning everyone. How are you all today? So children, as you know, we have already started your chapter number 7, Conservation of Plants and Animals. So in today's video, we will continue our learning with a new topic, which is Species Categorized under World Conservation Union, which is also known as WCU. So let's continue with our learning. IUCN, the International Union of Conservation of Nature and Natural Resources, जो कि presently कहलाता है WCU, World Conservation Union. इन्होंने classify किए हैं जितने भी plants and animal के species हैं उनको 4 categories में. ये 4 categories हैं: endangered species, rare species, threatened species and vulnerable species. The first is the endangered species. ऐसी species which are not likely to survive and they are in danger of extinction. अगर जो positive factors है, if they continue to operate, ऐसी species कहलाती हैं endangered species. मीन्स ये जो स्पीशीज़ हैं ये कभी भी एक्सटिंक्ट हो सकती हैं अगर हम इनके जो पॉजिटिव फैक्टर्स हैं उन्हें कंट्रोल में ना करें तो. इनके एग्जांपल्स हैं इंडियन राइनोसेरस, एशियाटिक लायन, क्रोकोडाइल, ब्लू व्हेल. ये सब इंडेंजर्ड स्पीशीज़ की कैटेगरी में आते हैं. द नेक्स्ट इज द वल्नरेबल स्पीशीज़. The species which are likely to become endangered species if the causative factors continue to operate. ये species बहुत जल्दी endangered species बन सकती हैं अगर जो causative factors हैं वो continue होता रहता है. इनके examples हैं golden langur, chinkara deer, blood pheasant, etc. Now the next is the rare species. The species which at present exist in small numbers are called rare species. ऐसी species जो present time में बहुत small numbers में exist करती हैं वो rare species हैं. इनके example golden cat, Indian pied hornbill, Himalayan porcupine, etc. Now the last one is the threatened species. The endangered species, vulnerable species and rare species collectively called threatened species. Well, threatened species में हमने जो ऊपर तीनों categories पढ़ी हैं endangered species, vulnerable species, rare species, ये तीनों categories इस threatened species में included होती हैं. The next topic is Red Data Book. The book published by the IUCN providing all the information on the endangered species of plants and animals is called Red Data Book. The first Red Data Book of animals was published in 1991. India ki jo Red Data Book hai uske andar information di gayi hai about the endangered species of plants and animals. इंडिया में जितने भी इंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं प्लांट्स एंड एनिमल्स की उनकी इंफॉर्मेशन हमें रेड डेटा बुक में मिलती है. द नेक्स्ट टॉपिक इज माइग्रेशन. एनिमल्स में सीजनल मूवमेंट होता है उनके एक हैबिटेट से दूसरे हैबिटेट की तरफ ताकि वो अवॉइड कर सके अनफेवरेबल कंडीशंस को. ये मूवमेंट कहलाता है माइग्रेशन. The seasonal movement of animal from one habitat to another to overcome unfavorable conditions is called migration. Animal migrate करते हैं उनके wintering and breeding habitats के बीच में. Means winter वाले habitat में and breeding habitat जहाँ वो अपने young ones को produce करते हैं उस habitat के बीच में ये migrate करते हैं. Common migrating creatures हैं whale, fish, butterflies, turtles and birds. The longest migration of the Arctic tern involves a travel from North Pole to South Pole and back each year.
आर्कटिक टर्न सबसे लॉन्गेस्ट माइग्रेशन करती है, ये नॉर्थ पोल से साउथ पोल तक ट्रैवल करती है। माइग्रेटिंग बर्ड्स फॉलो करती हैं एस्टैब्लिश किए हुए माइग्रेटरी रूट्स को। नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज़ व्हाई डू बर्ड्स माइग्रेट। वेल, बर्ड्स माइग्रेट करती हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर बिकॉज ऑफ द फॉलोइंग रीज़न। द फर्स्ट रीज़न इज टू एस्केप फ्रॉम द इनहॉस्पिटेबल क्लाइमेट। वो हार्श क्लाइमेट से अपने आप को बचाने के लिए वहाँ से एस्केप करती हैं। द सेकेंड रीज़न इज टू इनेबल देमसेल्व्स टू फाइंड प्लेंटी ऑफ फूड थ्रू आउट द ईयर एंड इंश्योर करने के लिए कि उनको साल भर खाना मिलता रहे। फॉर एग्जाम्पल, इन विंटर्स वैन फूड सोर्सेज आर लिमिटेड इन नदर्न एरियाज, बर्ड्स फ्लाई टूवर्ड साउथ वेयर द वेदर इज मिल्ड एंड फूड इज इन प्लेंटी। तो विंटर एरियाज में जब खाने की स्कैसिटी होती है, उस समय नदर्न एरियाज में से बर्ड्स फ्लाई कर जाती हैं साउथ की तरफ, जहाँ पर कि उनके लिए फूड अवेलेबल होता है। एंड द थर्ड रीज़न इज टू ले देयर एग्स इन मोर हॉस्पिटेबल प्लेस। वो अपने अंडे एक सुविधाजनक जगह पर देने के हिसाब से माइग्रेट करती हैं। द नेक्स्ट टॉपिक इज रीसाइक्लिंग ऑफ पेपर। जैसा कि हमें मालूम है, पेपर इज़ एवरीवेयर, पेपर हमें हर जगह मिलता है। पेपर इज़ द नंबर वन मटेरियल दैट वी थ्रो अवे। सबसे नंबर वन मटेरियल जिसे हम थ्रो करते हैं वो होता है पेपर। पेपर बनाने के लिए एक नेचुरल रिन्यूएबल रिसोर्स काम में लिया जाता है, विच इज़ ट्री। पेपर मिल्स कन्वर्ट कर देती हैं ट्री के वुड को इंटू पल्प। द पल्प इज़ देन ब्लीच्ड एंड रोल्ड इंटू पेपर्स। इस पल्प को ब्लीच किया जाता है एंड देन इसे रोल किया जाता है इंटू पेपर्स। पेपर्स कैन बी रिसाइकल 5 to 7 टाइम्स फॉर यूज। रिसाइकल पेपर इज मेड फ्रॉम वेस्ट पेपर। पेपर को हम 5 to 7 टाइम्स यूज़ कर सकते हैं रिसाइकल करके। डिफरेंट टाइप्स के जो पेपर्स हैं उन्हें रिसाइकल किया जाता है इनटू डिफरेंट टाइप्स ऑफ न्यू प्रोडक्ट्स। लेकिन पेपर की सारी वेराइटीज़ को हम रिसाइकल नहीं कर सकते हैं। टिश्यूज़, नैपकिन्स, पेपर टॉवल्स, कैंडी रैपर्स, पेपर कप्स एंड प्लेट्स एंड ग्लॉसी पेपर्स को हम रिसाइकल नहीं कर सकते हैं। During the last decade, the demand for recycled paper has increased appreciably. और कुछ पिछले सालों में जो recycled paper की demand है वो increase हुई है। The next topic is reforestation. Redevelopment of forest by planting more trees in place of the trees destroyed is called reforestation. फॉरेस्ट का रीडेवलपमेंट करना बाय प्लांटिंग मोर ट्रीज इन प्लेस ऑफ द ट्रीज डिस्ट्रॉयड, जितने पेड़ डिस्ट्रॉय किए गए हैं उनकी जगह पर ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज लगाना कहलाता है रीफॉरेस्टेशन। रीफॉरेस्टेशन नेचुरली भी टेक प्लेस कर सकता है। वाइल रिप्लेसिंग द डिस्ट्रॉयड ट्रीज, द ट्रीज ऑफ द सेम स्पीशीज शुड बी प्लांटेड। जब हम रिप्लेस कर रहे हों डिस्ट्रॉयड ट्रीज को, तो हमें सेम स्पीशीज़ को ही प्लांट करना चाहिए। वेल, दिस कम्प्लीट्स योर चैप्टर हियर चिल्ड्रेन। आई होप ऑल द टॉपिक्स आर क्लियर टू यू। नाउ चिल्ड्रेन कम्स योर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सो यू नीड टू स्टे एट होम, मेंटेन सोशल डिस्टेंसिंग, ईट हेल्दी फूड, ड्रिंक लॉट्स ऑफ वाटर, डू सम एक्सरसाइज एंड रिमेंबर टू वॉश योर हैंड रेगुलरली विद सोप। चिल्ड्रेन बी एट होम, बी सेफ, बी हेल्दी एंड हैप्पी। Thank you for watching.